हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि MT-15 देख सकते हैं आप, ये MT-15 में जो RPM साउंड की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा जो है लोग फेस कर रहे हैं। तो उसी के ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। जैसे कि मैंने कि शॉर्ट वीडियो डाला था मेरे यूट्यूब चैनल पे, तो इतने ज़्यादा कमेंट आए मुझे कि भाई सेम प्रॉब्लम भाई हमारी बाइक में भी आ रही है, कोई सोल्यूशन बताओ। तो सोल्यूशन तो अभी मैं भी उसका ढूंढ ही रहा हूँ। सर्विस सेंटर वालों से कंटिन्यू जो है इस चीज़ पे बात चल रही है और वो लोग भी कर रहे हैं। अभी कल भी मुझे बुलाया उन लोगों ने कि उनका कोई हेड है, वो आके चेक करेंगे, क्योंकि उसको चेंज करने का ही चल रहा है। तो वारंटी में अप्रूवल लेना है उस चीज़ के लिए, तो वो आके चेक करेंगे और अप्रूवल देंगे उस चीज़ का। तो उसके लिए चल रही है प्रोसेस। तो जो प्रॉब्लम है, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को प्रॉब्लम बता देता हूँ क्या है, क्योंकि मैंने उसमें पहले भी वीडियो बना रखा था। तो मैं वीडियो आप लोगों को एक बार वापस दिखा देता हूँ, आप देखो और वो साउंड सुनो। जैसे ही RPM 5-6 तक आ रहा है, ये साउंड उसी वक्त बन रहा है। ये साउंड है। तो देखा आप लोगों ने, वो साउंड जो आप लोगों को सुनाई दे रहा है, वो किरकिर करके जो साउंड उसमें बन रहा है, वो तभी बन रहा है जब RPM 5 पर टच हो रहा है, उसके बाद वो साउंड बनना चालू हो रहा है। तो बहुत इरिटेटिंग साउंड हो गया है ये, धीरे धीरे करके तो बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रहा है। राइड करने में वो फील नहीं आ पा रहा है जो फील आना चाहिए। और जिनकी बाइक में ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो एक प्रॉब्लम और है जो कि आ रही, जैसे मेरी बाइक में आ रही है कि उसकी जो वो RPM लाइट है, वो RPM लाइट भी काम नहीं कर रही है। वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे। तो आप लोग भी ये चीज़ चेक कर लो, क्योंकि जो कमेंट आई थी मेरे पास, सब्सक्राइबर्स जो हमारे हैं, उन्होंने वीडियो जो देखी थी और कमेंट करी थी, तो उनसे मेरी 1-2 से बात हुई है। तो उनकी बात करने के बाद मुझे पता चला कि जो साउंड की प्रॉब्लम तो उनके इसमें आ ही रही है, पर वो RPM लाइट की प्रॉब्लम भी उन लोगों के इसमें आ रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये सेम प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये चीज़ें हो रही है। तो ये दोनों का कुछ ना कुछ हो सकता है कि कुछ ना कुछ तो कनेक्शन हो इन दोनों के बीच में, इसी की वजह से वो प्रॉब्लम आ रही हो। तो ये साउंड जो है उस वजह से बन रहा हो, और मीटर हो सकता है कि ख़राब हो। तो आप लोग ये चीज़ भी चेक कर ले। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि वो RPM लाइट वाली प्रॉब्लम क्या है। पहले तो मैं आप लोगों को एक रील दिखाता हूँ जिसमें वो लाइट ब्लिंक कर रही है, उससे मैं आप लोगों को समझाता हूँ। तो ये देखो आप लोग, ये जो RPM लाइट वो आपको ब्लिंक होती हुई दिख रही है, वापस दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, ये जो लाइट जो ब्लिंक हो रही है ना, ये लाइट, ये क्या लाइट है, ये क्यों ब्लिंक होती है, मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो ये जो MT-15 का मीटर है, इसमें आप देख सकते हैं कि RPM जो दिख रहा है हम लोगों को, तो वह लाइट वो है कि जब RPM आपका, इसमें एक RPM सेट करने की लिमिट दी होती है हमें, तो हम लोग उसको जहाँ पे भी सेट रहे, वैसे कंपनी से तो 9000 पे आता है, पर हम उसको 9000 से 13000 के बीच में या 13000 तक कहीं भी सेट कर सकते हैं। तो आपने जहाँ भी सेट कर रखा होगा, तो आप अपनी स्पीड को जब वहाँ तक ले जाएंगे, RPM आपका वहाँ जाके टच होगा, तो वो लाइट ब्लिंक करती है। वो उसी चीज़ के लिए वो लाइट दी हुई है, वो इंडिकेटर है RPM का। तो उसको चेक कैसे करना है कि आपका RPM कहाँ पे सेट है, वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो आप लोग पहले बाइक की चाबी को बंद करें, फिर जो ये सिलेक्ट वाला बटन है इसको प्रेस करें और चाबी को ऑन करें। तो ये फर्स्ट में तो ब्राइटनेस है, सेकंड में लाइट देख सकते हैं आप, ये वाली लाइट, और ये आ गया RPM। तो अभी देखो आप, RPM मेरे जो बाइक में RPM सेट है वो 9000 पे सेट है। आप चेक कर सकते हैं कि आपकी बाइक में कहाँ तक सेट है। उसके बाद आप इसको बाइक को चलाएं, और चलाने के बाद आप RPM को यहाँ तक लाके टच करें, और फिर देखें कि ये RPM लाइट आपकी ब्लिंक कर रही है कि नहीं कर रही है। अगर नहीं कर रही है तो समझ लो कि आपके इसमें भी ये प्रॉब्लम है और मीटर में कुछ ना कुछ तो दिक्कत है। तो अगर ये प्रॉब्लम आप लोगों के बाइक में भी आ रही है, तो आप बिल्कुल भी देर मत करो, आप लोग जाओ सर्विस सेंटर पे, जाओ दिखाओ, चेक करवाओ। खरीदे हुए आपकी बाइक को 2 साल नहीं हुए, या फिर आपने अभी तक अपनी बाइक को 30,000 किलोमीटर नहीं चलाया है, तो आपका जो मीटर है वो भी अंडर वारंटी में है, तो आप उसको रिप्लेस करवाने के लिए फोर्स करें। क्योंकि मैं तो अभी यही कोशिश कर रहा हूँ पूरी की रिप्लेस करवा लूँ, पर थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है कि जैसा आप लोगों को पता है कि बहुत नाटक करते हैं सर्विस सेंटर वाले। तो मेरे साथ भी अभी वही चीज़ें चल ही रही है, तो मैं अभी कंटिन्यू कोशिश कर रहा हूँ कि वो हो जाए रिप्लेस। कल भी मैं अभी जाऊँगा, वो आ रहे हैं, वहाँ पे कोई हेड है, वो आके चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है।
तो वो अप्रूवल देंगे वारंटी में चेंज करने का। तो मैं कोशिश तो पूरी यही कर रहा हूँ कि चेंज हो जाए, क्योंकि प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ज़्यादा आ रही है, साउंड बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रहा है वो। तो आप लोग भी ये चीज़ चेक कर लें। और उस पर भी मैं पूरा वीडियो बना रहा हूँ कंटिन्यू में, जो भी प्रोसेस रह रही है मैं जैसे जैसे वहाँ जाके चेक करवा रहा हूँ, जो मेरी बातें हो रही हैं, जो प्रोसेस कर रहे हैं चेक करने के लिए, उन पर मैं वीडियो पूरा बना रहा हूँ। तो जैसे ही वो चेंज हो जाता है या फिर कुछ भी होता है, प्रॉब्लम सॉल्व होती है, तो मैं उस पर भी पूरा वीडियो आप लोगों को बना के ज़रूर दूंगा। तो आप लोग फिर वो दिखाकर अपने सर्विस सेंटर पे प्रोसेस को करवा के फिर आप अपने इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि क्या आप लोगों की इसमें प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि शॉर्ट वीडियो पे भी मेरे पास बहुत सारी कमेंट आई है, तो इस पर भी आप मुझे कमेंट करके बताना तो सही। और अगर कुछ चीज़ें आपको फेस करना पड़ रही हो तो वो भी मुझे बताना, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है वो मेरे को पता नहीं थी, मतलब मैं ध्यान नहीं दे पाया था, ये भी मुझे कमेंट के ज़रिए ही पता चली थी। तो आप लोग बताना मुझे कि अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मैं उस पर भी कोशिश करेंगे हम पूरी। और मेरे को कुछ प्रॉब्लम आती है तो वो तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता ही हूँ। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, क्योंकि इस पर मैं पूरा वीडियो लेकर आऊँगा और वो वीडियो आप लोगों से मिस ना हो, इसलिए आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।